अस्सलाम वालेकुम। ऐसी खांसी जिसमें सीटी की आवाज़ आती हो, खांसी करते वक्त भी सीटी की आवाज़ आती है, बैठे हुए भी सीटी की आवाज़ आती है और बात करते वक्त भी सीटी की आवाज़ आती है। इसके लिए हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन है। मेडिसिन नोट करने से पहले मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करा दीजिएगा, वो कर भी दीजिएगा, बहुत शुक्रिया आपका। मेडिसिन नोट कर लें। एंटम टार्ट 200, ये सुबह और शाम 2 टाइम पीनी है। इंशाअल्लाह ताला ये आपकी जो खांसी के साथ सीटी की आवाज़ आती है, सीटी ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह ताला, खांसी भी ठीक हो जाएगी। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज़।